हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आवर चैनल अंडमान टू स्टूस। तो आज हमारा क्यूट किटन्स मस्ती चल रहा है। ये फनी सो क्यूट। ये दोनों हमेशा मूड में रहता। हर टाइम उन लोगों को खेलना। देखिए ये लोग मस्ती, देखिए इसका क्या मस्ती। ए टिकटक स्नोपी কি হচ্ছে? হুম কি হচ্ছে? आ जाओ मस्ती, चलो फाइट। ओ काटो मत, नहीं नहीं लड़ो मत।